दोस्तों आप जानकर हैरान हो जाओगे कि अगर आप 64 के AQI में भी सांस ले रहे हो तो आप दिन की एक सिगरेट कंज्यूम कर रहे हो 24 घंटे के एक्सपोजर के अंदर। अगर आप 128 के AQI में सांस ले रहे हो तो आप दिन की 2 सिगरेट कंज्यूम कर रहे हो। अब यहां पर देखिए, अगर मैं एक ऑनलाइन कैलकुलेटर पर जाता हूं और एग्जाम्पल आपके एरिया में AQI चल रहा है 400, तो आप हैरान होने वाले हो कि आप 22 सिगरेट कंज्यूम कर रहे हो दिन की। ना सिर्फ आप, आपका बच्चा, आपकी बूढ़ी माँ, या हो सकता है आपकी प्रेग्नेंट बीवी। ये हमारे लंग्स के ऊपर क्या इम्पैक्ट डाल रहा है, इसे जानना और समझना बहुत ज़रूरी है। गवर्नमेंट किस तरीके से ध्यान नहीं दे रही है, फार्मर्स हमें किस तरीके से बेवकूफ़ बना रहे हैं, और आने वाले टाइम में आपके साथ क्या होने वाला है। शेयर दिस वीडियो टू स्प्रेड द अवेयरनेस।